मैं कोशिश करांगा थोड़े जे समय विच ही इस सारे हमले दे नाल संबंधित कुछ जरूरी गल्लां आप सारयां दे नाल सांझियां कर सकां। हिंदुस्तान दी जेल विच बैठे सरबत खालसा वल्लों चुने गए जथेदार भाई जगतार सिंह हवारा, ये उन्हां दी अगवाई कह लो, उन्हां दी सलाह कह लो, उहदे नाल एक प्रोग्राम उलीकिया गया जिहड़ा विश्व पद्धर ते पूरी दुनिया दे विच कल भी मनाया गया ते अज भी कई थाई मनाया जा रहा जिवें असीं इत्थे मना रहे हां कि उस दिन नूं अपनी कौम नूं दस्या जाए तां कि साडे दिमाग साडे मना ते पए होए बहुत सारे भरम दूर हो सकन। ਉਹ ਭੁਲੇਖੇ ਉਹ ਭਰਮ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਤੋਂ ਵੀ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸਿਧਾਂਤ ਤੋਂ ਵੀ ਸੱਖਣਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੁਛ ਵਾਅਦੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਵਾਅਦਿਆਂ ਤੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਮੁੱਕਰ ਗਏ। ਮਾਲਕ ਸਾਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਧਰਤੀ ਦੇ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ 3.5 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਸੀਗੇ। 3.5 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ ਜਿਹਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਸਾਂ। ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਾਂ, ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਉਸ ਧਰਤੀ ਦੇ, ਪਰ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣ ਰਾਜ ਸਥਾਪਿਤ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਕਿ 50 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਫਾਂਸੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗਿਣਤੀਆਂ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਯੋਧਿਆਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। 50 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਅਤੇ ਉਸ ਰਾਜ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਉਸ ਰਾਜ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਇਹ ਕਿ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਸੋਨੇ ਦਾ ਕੈਂਠਾ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਉਂਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਹਿੰਦੂ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਜੈਨੀ, ਬੋਧੀ, ਸਿੱਖ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਿਤਕਰਾ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲਾਈਆਂ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੰਦਰਾਂ ਅਤੇ ਮਸੀਤਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲਾਈਆਂ। ਜੇ ਪੈਸਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੰਦਰਾਂ ਅਤੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਉਂ? ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੈਕੂਲਰ ਰਾਜ, ਕੋਈ ਵਿਤਕਰਾ ਨਹੀਂ। ਖੈਰ, ਸਾਡਾ ਰਾਜ ਗੱਦਾਰੀਆਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆਇਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਸੰਘਰਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਰਾਹ ਬਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮੀ ਤੋਂ ਦੂਜੀ ਗੁਲਾਮੀ ਵੱਲ ਆ ਗਏ। ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਿਆਂ ਸਾਰ 1947 ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ 10 ਅਕਤੂਬਰ 1947 ਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਤੋਹਫ਼ਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੌਮ ਹੈ, ਜਰਾਇਮ ਪੇਸ਼ਾ ਕੌਮ ਹੈ, ਇਹ ਸਰਕੂਲਰ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸਨ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਇਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸਨ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਖੁਦ ਮੁਖਤਿਆਰ ਖਿੱਤਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਟੇਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਬੋਲੀ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਪਰ ਉਸ ਵਾਅਦੇ ਤੋਂ ਮੁੱਕਰ ਗਏ। ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਛੱਡੋ ਪਰੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ, ਉਹ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਸੀ, ਅੱਜ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦਾ, ਮੋਰਚੇ ਆਰੰਭ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਮੋਰਚਿਆਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੀ ਵਾਅਦੇ ਕਰਨੇ, ਕਦੀ ਮੁੱਕਰਨੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਗੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਇਤਿਹਾਸਕ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮੇਂ ਦੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਲੈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਗੱਲ ਭੁਲੇਖਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ। ਅਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਭੁਲੇਖਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਉਹ ਦੂਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿ ਭਾਈ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਫੇਰੂਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਲਾਸਾਨੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਆਏ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਚੜ੍ਹਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਹ ਭੁਲੇਖਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਗੱਲ ਅਸ਼ਵਨੀ ਕੁਮਾਰ ਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦਿਆਂ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਪਾਣਾ ਇਹ ਵਾਪਰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਦਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ 27 ਦਸੰਬਰ 1953 ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਹਰ ਸਾਲ ਲੱਗਦਾ, ਉੱਥੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਏ। ਉਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਜਦੋਂ ਬੋਲਣ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੇ ਰੋਸ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਸ ਰੋਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਲੈਕਚਰ ਏ ਉਹ ਅੱਧ ਵਿਚਕਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਉਹਦੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹੱਤਕ ਅਤੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪੁਰਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਖਾਰ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ।
उस दौरान चलते संघर्ष के दौरान अगे घटना वापरती है 6 अप्रैल 1955 की। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिहड़ा वो ऑर्डर कर दिंदा है कि पंजाबी सूबे का जिहड़ा मोर्चे का जिहड़ा नारा लगता है वह नारा नहीं लाण दिता जाएगा, असीं उहनूं बैन करने आ। एक बहुत वड्डी घटना वापरती है कि सिख नारा भी नहीं ला सकते कि साडे नाल कीते गए वादे पूरे करो तो सानू पंजाबी सूबा दिओ। उस नारे दे उत्ते बैन ला दिता जांदा है जिहदे करके सिख जगत दे विच एक रोश की लहर बहुत प्रबल तौर पर जिहड़ी इह वापर जांदी है। सिख बहुत ज़्यादा गुस्से विच आ जांदे ने ते उस दे चलदिआं अकाली दल ते बाकी सारे जथेबंदियां रल के 10 मई 1955 नूं इह मोर्चा ला दिंदे ने। 6 अप्रैल 1955 नूं मजिस्ट्रेट ऑर्डर करदा है, 10 मई 1955 नूं मोर्चा शांतमई मोर्चा। ये गल इतिहास च समझण वाली है कि जदों भी सिखां वल्लों इन्हां वल्लों कीतियां गईआं वधीकियां दा विरोध करना से कोई मोर्चा लाया गया तो हमेशा मोर्चा शांतमई लाया गया। वह शांतमई मोर्चा 10 मई 1955 नूं आरंभ हुंदा है। उस मोर्चे दे करके बेअंत गिरफ्तारियां नौजवान बुजुर्ग बीबियां ये देना आरंभ कर देंदे ने। हुण शांतमई मोर्चे दे करके पूरी दुनिया दे विच इन्हां दा चेहरा भी नंगा होना शुरू हुंदा है कि अपने आप नूं सैकुलर कहण वाले लोग जिहड़े ने ओह किड्डे धार्मिक तौर ते संकीर्ण सोच दे मालक ने। ते उहदा नतीजा यह निकलदा है कि अपनी उस बेइज्जती नूं लुकाउण वास्ते इह सिखां ते इक होर वड्डा जख्म देण दी तैयारी करदे ने, जिहड़ा 4 अप्रैल 1955 दे रूप विच सामने आउंदा है। ते पुलिस जिहड़ी है ओह धाड़ां बन्ह के उत्थे आउंदी है, भीम सैन सच्चर जिहड़ा CM सीगा उत्थों दा उहदे हुकम नाल, ते उत्थे आ के बेरहमी दे नाल शांतमई बैठे सिख संगत दे उत्ते डांगां दा मीह वराया जांदा है। खाली डांगां ही नहीं, फिर उस तो बाद उत्थे गोलियां भी चलदियां ने, फिर उत्थे आंसू गैस दे गोले भी सुट्टे जांदे ने। दरबार साहब की पवित्रता नूं भंग किया जाता है क्योंकि जोड़ियां सने पूरी फुलस फौज जिहड़ी सी उह दरबार साहब वाले पासे दाखल हुंदी है। गिरफ्तारियां हुंदियां ने, 12,000 दे करीब गिरफ्तारियां जिहड़ियां ने उस दौरान कीतियां जांदियां ने। उस तो बाद भी इन्हां दे उस जुल्म दा बदला ये नहीं निकलिया कि सिख डर के बह गए होण, क्योंकि डरन मिट्टी नाल सिख बने कोई नहीं। मोर्चे होर ज़्यादा गंभीरता दे नाल आरंभ हुंदे ने, जोश नाल आरंभ हुंदे ने, ते पंजाब दे विच इक बहुत वड्डी लहर उठदी है जिहदे सदका इन्हां लोकां नूं अपने उस फैसले दे उत्ते पछतावा करना पैंदा है। ते सिट्टे वजों 12 जुलाई 1955 नूं उह नारे दे उत्ते लगा होया बैन वापस लैणा पैंदा है। हुण जदों इह काम वापरदा है ते भीम सैन सच्चर दे उत्ते बहुत ज़्यादा प्रैशर आ जांदा है, ते उहदे कोलों माफ़ी जिहड़ी मंगाई जांदी है। हुण इत्थे मानसिकता वेखो कैसी है, उहदे कोलों उहदे कीते गुनाह लई माफ़ी मंगाई जांदी है, पर जिहड़ा बहुगिणती समाज पंजाब दे विच सीगा जां कांग्रेस दे विच सीगा जां होर आले दुआले सी, उह इस गल दा सिट्टा इत्थे तक लै के आउंदा कि भीम सैन सच्चर नूं अहुदा छड्डणा पैंदा है। उहदी जगह ते उस तों बाद कैरो नूं जिहड़ा है उह CM बनाया जांदा है, ते जुल्मां दी इक नवीं दास्तान शुरू हुंदी है। हुण इत्थे समझण वाली गल जिहड़ी सी उह इह सी कि दरबार साहब नूं निशाना क्यों बनाया जांदा है, उस तों पहलां मुगलां दे टाइम वी ते इस टाइम वी ते इस तों बाद वी। सिख कौम दे इक योधे जिहड़े जलावतनी इस वक्त भुगत रहे ने क्योंकि उहनां दे उत्ते हिंदुस्तान च आउण ते बैन लगा है, उह ब्लैकलिस्टड ने, सरदार गजिंदर सिंह जी। उन्होंने अपने टाइम एक कविता लिखी सी बड़ी सोहनी, गंगू दी रूह, जिहदे ते बैन ला दिता गया। मैनू उहदी इक लाइन बड़ी चंगी कई वारी चेते आउंदी जदों कोई इहो जिहा वापरदा है, बड़े सोहणे ढंग नाल उन्होंने लिखिया है। वह कहिंदे ने इह गांधी, इह नहिरू दी धी है, इह गांधी, इह नहिरू दी धी है, गंगू ने होर इत्थे की है। अपने दर्द नूं, अपने नाल बीती इस सारी अनहोनी नूं वो इस ढंग नाल बयान करदे ने।
ਇਹ ਪੰਜ ਸਦੀਆਂ ਦਾ ਵੈਰ ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਰਣ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਨਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਉਸ ਸੱਚ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਨਾਲ ਸੀ, ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਸਿਰ 'ਤੇ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਅੱਜ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਬਸ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਇਸ ਈਨ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਫਿਲਮ ਆਈ ਸੀ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੇਖੀ। ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਚਿੱਤਰੀ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਸਾਡੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਪੱਖ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਿੱਕੀਆਂ ਜਿੰਦਾਂ ਸਨ ਮਾਸੂਮ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਵੋਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਐਸਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਖੂਬੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਸਿੱਟੇ ਵਜੋਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਸੀ ਉਹ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਗੋਂ ਸਵਾਲ ਸੀ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰੋਗੇ, ਤਾਂ ਕੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਦੀ ਮਰਦੇ ਨਹੀਂ? ਬੜਾ ਗੰਭੀਰ ਅਤੇ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਰਮਜ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਪਾਰਟੀਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਕੇ, ਕੁਛ ਨਿੱਜੀ ਸਵਾਰਥਾਂ ਕਰਕੇ, ਕੁਛ ਨਿੱਜੀ ਡਰ ਕਰਕੇ, ਕੁਛ ਲਾਲਚ ਕਰਕੇ, ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਆਈਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਜਾਂ ਕਮੀਆਂ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਬਲੈਕਮੇਲ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਕਿਹਦਾ ਕਰਨੇ ਆ ਪਏ? ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਸ ਫੁਲਵਾੜੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਨੇ ਆ ਪਏ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਪਛਾਣ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੇਖ ਲਓ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਸੌਣ ਵਾਲੇ, ਪਟਰੀਆਂ 'ਤੇ ਸੌਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਆਦਰ ਮਾਣ ਮਿਲਦਾ ਵੇਖਿਆ? ਜਿਹਦਾ ਆਪਦਾ ਘਰ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲਦਾ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਿਚਾਰਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤਿਰਸਕਾਰ ਦਾ, ਅਪਮਾਨ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਘਰ ਆਪਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, 3.5 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਸਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੀਤਿਆ ਕੀ? ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ 2 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਖੋਹ ਲਈ ਗਈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਚੀ 1.5 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਲੁੱਟੇ ਪੁੱਟੇ ਵਾਪਸ ਆਏ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਲਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪੱਲੇ ਬਚਿਆ ਸਿਰਫ 1.5 ਲੱਖ ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਰਕਬਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬੇ ਦਾ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਾ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਲੂਲਾ ਲੰਗੜਾ ਜਿਹੜਾ ਸੂਬਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਸੂਬੀ ਕਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਾਤੇ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੂਬਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਸੂਬੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਤਾ ਕੀ ਬਚਿਆ ਅੱਜ? ਸਿਰਫ 50,000 ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਧਰਤੀ। ਅਸੀਂ 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਾਂ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਲਈ ਰੋਂਦੇ ਹਾਂ ਪਏ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਲਕ ਦਾ ਕੋਈ ਆਧਾਰ ਹੁੰਦਾ। ਸਿੱਖ ਬਹੁਤਾਤ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਉਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਥਾਂ ਮੰਨੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜੇ ਕੋਈ ਕਿੱਤਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨੀ। ਬਸ ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਖੋਹ ਲਓ, ਪਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਖੋਹ ਲਓ, ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਨਾ ਕਿ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਗਿਣਤੀ 2% ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਜਦੋਂ ਥੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨਾ ਸਾਡੀ ਗਿਣਤੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖੀ ਵੀ ਇਹ 2% ਨੇ, ਅਤੇ 1.5% ਸਾਡੀ ਫੌਜ 'ਚ ਭਰਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਇਨਾਮ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ 86% ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਇਨਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਆਉਂਦਿਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਰਤ ਖੂਨ ਦੇ ਪੂਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਲਏ ਗਏ ਹੋਣ। ਇੰਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਉਸ ਮਾਣ ਮੱਤੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਖਿਲਾਰਿਆ ਗਿਆ, ਵਿਗਾੜਿਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵਿਗਾੜਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹ ਮਾਣ ਮੱਤੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਉਹ ਗਾਲ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਮੋਰਚਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਮਾਣ ਨਾਲ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ,
माफ करना, किसी ने लफ्ज़ कहा जाए तो कई बार अपमान महसूस कर लग पैंदा। हुण मैं इत्थे आ कल जिहड़ी वापरी एक एड्डी वड्डी कहण नूं बड़े वड्डा काम कीता गया, बाबा बंदा सिंह बहादुर की शहादत, कसी कदी असी उस शहादत नूं आपां वेख्या समझिया? बाबा बंदा सिंह बहादुर शहादत दा टाइम आया ते किहड़े ढंग नाल शहादत दित्ती है, जदों राज कायम कीता ते किहड़े ढंग नाल राज कायम कीता, अपने नाँ का सिक्का जारी तो नहीं किया ना, सिक्का गुरु नानक पातशाह का जारी किया, दसम पातशाह के नाते जारी किया, और दिता की है जेड़ा भी मनुख जिस जमीन नू वारिया उस जमीन का मालिक होगा, जमीना दे मालिक बनाता कमी कारी लोगों, जमीना का मालिक बनाता लोगों। तो कल की होया, हिंदुस्तान की सुरक्षा दे लई जिन्हां लोगों स्पैशल बुला के गुजरात के जमीन दित्तियां गई भी तुसीं इत्थे आके रवो, इत्थे आके रवो क्योंकि सुरक्षा की लोड़ है, तुसीं बहादुर कौम हो, इसे नरेंद्र मोदी ने उन्हां लोगों को जमीन खोण वाला काम चालू करता, कमाल है। की कदी सिख अज तक के इतिहास वेख्या किसी जालम नूं वो खिताब दे दे, जेड़ा खिताब वो पूजन योग अपनियां हस्तियां नूं अपने शहीदां नूं देंदा होवे। कल वाले प्रोग्राम च यह भी होया, निक्का जिहा 9 महीने का बच्चा बाबा बंदा सिंह बहादुर का उहदी गोद विच रख के उस बच्चे का पेट चीरिया गया, छाती चीरी गई, उहदे विचों दा कलेजा कढ़िया गया, कलेजा कढ के बाबा बंदा सिंह बहादुर के मूँह में पाया गया, तो जालम उन्हूं पुछदा हुण किस तरह लगता पिया, तो बाबा बंदा सिंह बहादुर अगों जवाब की देंदा, कहिंदा है तो इंज लगता जिवें मैनूं छुहारा लगता होवे, सगन लगता होवे, एड्डी महान शहादत, एड्डी उच्ची शहादत, तो जिस बंदे ने गुजरात दे विच इन्नी कतलोगारत की होवे, बाबा बंदा सिंह बहादुर ने जदों हमला किया ना सरहद के उत्ते, तो माफ़ करना अज भी इतिहास बोल के दसदा कि किसी भी निर्दोष बंदे उत्ते किसी किस्म का कोई हमला करना, वो जायदाद लुटनी, वह नुकसान नहीं किया गया, किसी मसीत नूं किसी धार्मिक स्थान नूं नुकसान नहीं पहुँचाया गया। उस बाबा बंदा सिंह जिदे नाम के नाल बहादुर वर्गा लगभ जुड़दा है, वो कल नरेंद्र मोदी नाल जोड़ दिता गया उत्थे, ते हैरानगी पता मैनूं की होई कल प्रोग्राम जदों टीवी ते मैं देख रहा सी कि एड्डा वड्डा भरिया पिया हाल, पूरा दा पूरा स्टेडियम, ते किसे सिख दी जमीर नहीं जागी कि उस गल दा विरोध ही कर लैन। कई विच मैं वेखे दमाले वाले भी बैठे ते कई किस्म दे, मैं हैरान हो गया कि किन्ना कु मर गया सिख अज, कि दिन किहदा मना रहा है, जिहदे दिन दा शहादत मनाउण लगा उहदी एड्डी वड्डी बेअदबी करा के बह गया, यह गुलाम मानसिकता की निशानी है। आ कुछ दिता हिंदुस्तान की आज़ादी ने सिखां नूं, कि अज सिख दे गुरु का अपमान होवे, उहदे शहीदां का अपमान होवे, उहदे धार्मिक संस्थावां का अपमान होवे, उहदे धार्मिक संस्थानां का अपमान होवे, उहदे धार्मिक संस्कारां का जिहड़ा है अपमान किया जाए, सिख चुप करके जर लैंदा, ते जे उहदे चों किते उहदी पार्टी के किसी वड्डे आगू का अपमान हो जाए, सड़कां ते लम्मा पै जांदा आ के कि बहुत वड्डा काम हो गया जी, साडे आगू दे बारे कुछ कहता असीं हुण बस हुण ते अहीं दुनिया पलटा देंगे, तो फिर वो पता की करता है, फिर वो जिहड़े बोलण वाले ने ना इस तरह के, फिर उन्हां दी कमियां लभदा जाके, इन्हां दे कमजोरियां लभो तो लोगों अगे लिजा के इन्हां नूं बदनाम करो भी ये तो इस तरह के ने जी, तुसीं इन्हां दे आखे ना लग्या जे। ये जिहड़ा हमला सी, इस हमले के सिट्टे जिहड़े निकले ने वो इत्थों तक आ के उहदियां तारां जुड़दियां ने कि शांतमई मोर्चा अकाली दल का चलता सी पिया, सरकार ने उन्हूं फेल करन वास्ते हमला किया 1955 च, तो इस तरह शांतमई मोर्चा चलता पिया उन्हूं फेल कर ले हमला किया 1984 च। हुण फिर पिछे जो गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी हुई है, सिंह शहीद होए ने, उदों की वापरिया, शांतमई बैठे बाणी पढ़ते सिंघां दे उत्ते आ के पुलिस ने हमला किया। मैं हैरान हुंना कई बार कई वीडियो वेखी दियां ने कि इन्ना खरूद मचाउंदे ने आ लोग, भावें आ हरियाणे का मसला होया होवे जां कोई भी, उदों ना तो डांग वरदी है, ना सूगैस की गोली चलती है किधरे, तो ना ही इन्हां दे कोल कोई होर एक्शन लिया जाता, पर जिद्दां ही सिखां दे वल्लों इस तरह की कोई कार्रवाई नज़र आए तो सीधी गोली चलाई जाती है।
पर यह उन्हों का काम है, उन्होंने करना है। क्यों? क्योंकि वह साढ़े विरोधी ने। सोचने वाली गल है भी असी की करने पे, असी कित्थे खड़े हैं। जे साढ़े बच्चों अज 1955 वाला यह मोर्चा ये वापरी घटना नहीं पता तो की ये उन्हों का ही कसूर है? वो तो तुहाडे वैरी ने, वो तुहाडे दुश्मन ने, वो तुहानू खत्म करना चाहते ने, वो तुहाडी नसल नू खत्म करना चाहते ने। वो तो काम करनगे, तुसी अपने पद्धर ते की कीता कि तुसी अपने गुरद्वारियां दे विच इस तरह का कोई प्रबंध किया कि तुसी अपनी अगली जनरेशन नू अपना संघर्ष दस सको, अपने नाल बीतियां इतिहासक वो घटनावां तो जाणू करा सको जिन्हां दे नाल उन्हां दे जीवन दे विच फर्क पैना सी जां उन्होंने अगली कोई नीति घड़नी सी। अज तुहानू किन्ना वंड दिता गया है, आ दल फलानी पार्टी धमकाणी पार्टी एड्डी वड्डी अकाली दल पार्टी अज कित्थे चली गई, अज उहदा बणिया की है? श्रोमणी कमेटी एड्डी वड्डी श्रोमणी कमेटी अज उहदा बण की रहा है? श्री अकाल तख्त साहिब सिखां दी सर्वोत्तम संस्था अज उहदा बण की गया? बहुत सारिया चीज़ां एक कोई दिन मनाउण वास्ते काली अरदास कर लैण वास्ते नहीं साडी गल बणदी। हर एक इहो जी घटना, हर एक इहो जिहा दिन वो सानू कुछ दस के जाए, कुछ सुनेहा दवे, कुछ सानू सिखाए। गुरु अर्जन देव पातशाह की शहादत कल्ली छबील ते ठंडा मिठा पानी ते वन सुवन्ने भोजन तक सीमित ना रखिए। साहिबजादियां दे शहीदी दिहाड़े असीं मनाउने आ किदां? हर रोज़ माफ करना जे असीं अपना इतिहास फरोलन लगीए, हर रोज़ दो चार तो लैके दस भी सिखां दी शहीदी का दिन हुंदा। हर रोज़ 365 दिन तुसीं मनाना चाहो ना, 365 दिन केवल शहादत दे ने। क्यों? क्योंकि सिखां ने सब तो वध शहादत दित्ती है। पर अफसोस असीं अपना ये पक्ष भी बड़े गलत ढंग नाल ही पेश करते रहे हैं कि असीं दिमागों पैदल होकर शायद लड़ पैंदे हैं, साडे लोग एवें मरन लग पैंदे ने। पर कई बार मैं बड़ा महसूस हुंदा आ वेखो असीं कहिंदे आ ना साडे जी लीडर जिहड़े ने बड़े अकलों पैदल ने, मैं कहना नहीं बड़े सियाणे ने। अकलों पैदल पता कदों हुंदे ने? ओह जदों कौम वास्ते कुछ मंगना होवे उदों उहनां दी अकल काम नहीं करदी, पर जदों अपनी औलाद वास्ते कुछ इकट्ठा करना होवे उहनां ने, उन्हां वास्ते सीटां लैणियां होण राज्यसभा दे विच जां होर कुछ इकट्ठा करना होवे उदों बड़े सियाणे हुंदे ने। उदों कहिंदे ने बड़ी समझदारी नाल कौम नूं वेचांगे, किसे नूं पता भी नहीं लगन देंगे। आ वेखो ना, बाबा बंदा सिंह बहादुर की शहादत खालसा राज वास्ते सी ते किड्डी चतराई नाल किड्डी सफाई नाल उहनूं भुगता दिता गया भारत की आजादी की पहली लड़ाई च। इहनूं कहिंदे ने मानसिक तौर पर किसे नूं गुलाम करना, बौद्धिक हमला जिहड़ा हुंदा उहदे च अगले की बुद्धि नूं जिहड़ा है वह चकरा देना, उहनूं गलत पासे ला देना, वह भरम विच पै जावे। तुसीं कदी इतिहास अंग्रेज़ां दे टाइम दा पढ़ोगे तुहानूं पता लगेगा गदरी बाबे जिहड़े होए ने ना जदों शहीद हुंदे रहे ने, ते इह इतिहास च उत्थे लिखिया मिलदा कि उह राज करेगा खालसा दे नारे लांदे होए ते बोले सोनिहाल कहिंदे होए शहादतां पाउंदे रहे ने, फांसियां ते चढ़दे रहे ने। पर सानूं की पढ़ा दिता गया? क्यों? क्योंकि मानसिक तौर पर पहलां सानूं अहसास दवाना सीगा कि तुसीं राज वास्ते बणे ही नहीं। राज करना सिखां दी गल ही नहीं हैगी, सिख ते दिलां ते राज करदे ने। सिख तो धर्म च बल्ले बल्ले होनी चाहिए, बस धार्मिक तौर पर उच्चे होने चाहिए ने। तो पता कौन पढ़ाउंदा सानू? जिहड़े कुर्सियां पिछे कुत्तियां वांगू लड़दे ने आपस च, सानू उह समझाउंदे ने राज ना मंगो, राज नाल कुछ नहीं जे मिलना। जिहड़े राज दी खातर ना कौम नू ही नहीं वेचदे पए, बड़ा कुछ वेच दिंदे जे उह सानू समझाउंदे ने कि तुसीं ना इहो जिहियां गर्म गल्लां करके ना लोकां नू भड़का के मरवा दिंदे हो, तो जे उन्हां नाल गल करो ना जरा जी बह के तो कहिंदे ने बस तुहाडा अग्गा पिछा मुका देंगे सारा, उदों फिर वह हिंसा वाले बन जाते हैं। तो जो धर्म की गल करो तो कहिंदे ने ना इस तरह की गल ना करया करो, ये दोगली नीति उन्होंने उन्हां दी झोली च बह के सीख ली है, जिहड़े सानू गुलाम बनाना चाहुंदे ने उन्होंने अपने वर्गा उन्हां नूं भी कर लिया, तो अगों वह हुण इस चक्कर च ने कि सारी कौम की सोच इहो जी हो जाए गुलामां वर्गी। सो आ दिन मनाउणा, इस तरह के होर दिन मनाउणे तां ही कारगर ने, तां ही सफल ने। जे असी उहदे चों घट्टो घट्ट सीख सकीए कि साढ़े नाल बीतिया की, असी कर की रहे हां, सानू करना की चाहिए, जे इदां करदे रहांगे तो असी कित्थे पहुंचांगे,
तो सानू करना वो चाहिए जो साडे पुरखे सिखा गए ने, जो साडे सतगुरु सच्चे पातशाह सिखा गए ने, जो सानू गुरमत सिद्धांत सिखाउंदा है, जे जीवे पत लथी जाए सब हराम जेता किश खाए। मैल माड़ियाँ कोठियाँ कारां उच्चे उच्चे रुतबे सरकारी अफसरां नाल मेल मिलाप ये सारा कुछ सतगुरु की बाणी कहती है इत्थे ही रह जाना, जे नाल नहीं जाना, नाल नहीं जाना। हाँ निजी जीवन च विचरद्या तुहाडे नाल कोई पाणा वापरदा तुसी कोई गलती करदे हो वह इत्थों बख्शा सकदे हो, गुरु महाराज की हजूरी चों संगत चों बख्शा सकदे हो, पर जदों यह थां ही ना रही बख्शाओगे कित्थों, जदों संगत ही ना रही बख्शाओगे कित्थों, सिद्धांत ही मुक गए तो फिर की रह जाएगा। साडी पंजाबी भाषा च आम एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है तो गल्लां दा कड़ा बनाउण वाला बंदा बस, तो धर्म भी सिर्फ इन्ना कोई रह जाएगा कि गल्लां दा ही कड़ा बनेगा होर कुछ नहीं। पखंड ते भरम जाल जिद चो गुरु नानक साहब ने कढ़िया सी वापस उहदे च ही लग जाएंगे, क्यों? क्योंकि जाल ही इन्नी चलाकी ते इन्नी चतराई नाल विछाया जा रहा है कि सिख समझ ही नहीं पा रहा, बदोबदी उहदे विच फसी जा रहा है। सो सुचेत होइए, इस तरह के दिन होर मनाइए, कारज इहो जिहा उलीकीए कि असीं अपनी कम्यूनिटी नूं अवेयर कर सकीए, आने वाली जनरेशन नूं जगा के उठा के पढ़ा के समझा के गुरबाणी दे लड़ ला के असीं उहनां नूं अगले संघर्ष लई तैयार कर सकीए। होईआं भुल्लां चुक्कां दे खिमा। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।